भाई चिंटू से मैं बात नहीं करूंगा। वो क्यों? क्योंकि उसके पास अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट का एक फोल्डर है, बट उसने मुझे नहीं दिया तो घबराता क्यों है? अनलिमिटेड फोल्डर मैं तेरे को दूंगा। वो कैसे? इस वेबसाइट पे आके थोड़ा सा नीचे आ जाना एंड फ्री फॉरएवर वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। आफ्टर दैट माई कलेक्शन पे आके फ्री साउंड, बस यहाँ पे तो लिख दे तेरे को कौन सा टाइप का साउंड इफेक्ट चाहिए। और हाँ, डाउनलोड करने के लिए नीचे से फोल्डर ऑन डेस्क को चूज कर लेना एंड यहाँ से लोकेशन को सिलेक्ट कर लेना। बस अभी जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए उस पर क्लिक करके नीचे से इस एरो को भी क्लिक कर देना, जिससे ऑटोमेटिकली आपकी डेस्कटॉप पे साउंड इफेक्ट सेव हो जाएगा। भाई अब कमाल हो कमाल।